सरस्वती वीणा वादिनी। मेरे कंठ विराजो आन सृजन राज के चरण कमल की। महिमा कैसे करूं बखान कुंडलपुर के हे बड़े बाबा। मेरे हृदय जगा दो ज्ञान 24 तीर्थंकर को पूजूं। पूजूं महावीर भगवान नेमिनाथ की गाऊं गाथा। श्रोता सुनिए आनंद मान भूल चूक जो भी हो जाए सो सब करना क्षमा प्रदान। बुंदेली में रच कर आल्हा ये बेनाम करे गुणगान। बुंदेली में रच कर आल्हा। मनसा सबकी करे सनात। एक समय गए कृष्ण की नगरी। राजसभा में पहुँचे आए देश देश के आए राजा। जिनकी प्रशंसा कही न जाए स्वागत करके नेमिनाथ का। कृष्ण गले से लिए लगाए आसन पर बैठाया उनको। कुशल भलाई पूछी आए एक दूजे की करे प्रशंसा। बात बात पर रहे मुस्काए बोल रहे बलदाऊ भैया। सुन रहे राजा ध्यान लगाए बोल रहे बलदाऊ भैया। नेमिनाथ से बढ़कर जग में कोई सूर्यमा दूजा नाए। धन्य धन्य है माता पिता को यदुकुल वंश में जन्मे आए। सुने सभासद बैठे सारे श्री कृष्ण बोले हर्षाय। कितनी शक्ति है नेमिनाथ में आज पता सबको चल जाए। शक्ति परीक्षा देने अपनी आओ समर भूमि मैदान। मल्ल युद्ध की स्पर्धा में कौन बड़ा होगा बलवान। सुन के कृष्ण चंद्र की बातें नेमिनाथ बोले धर ध्यान। उत्तेजना युद्ध की तुमको इतनी क्यों हो रही महान। उत्तेजना युद्ध की तुमको। आपस में लड़ने से प्यारे घट जाता है मन का प्यार। जीतने वाला खुश होता है दुख होए जो जाता हार। इसीलिए लड़कर आपस में नहीं करना चाहिए तकरार। मगर न माने श्री कृष्ण जी लिया युद्ध का बना विचार। नेमिनाथ ने कहा कृष्ण से मैं लड़ने को हूँ तैयार। अगर आप टेढ़ी उंगली को सीधी कर दीजिए एक बार। बिना लड़े ही सुनो आपसे मैं जाऊंगा कान्हा हार। सुन के बातें नेमिनाथ की कृष्ण ने कर ली ना स्वीकार। सुनकर बातें नेमिनाथ की। नेमिनाथ ने अपनी उंगली टेढ़ी कर ली नी तत्काल। सीधी करने लगे कृष्ण जी सभा देखती सारा हाल। तीन लोक के करता धरता आज हुए कैसे बेहाल। कर ना पाए उंगली सीधी टूटा दिल का गर्व मलाल। उसी उंगली से उठा कृष्ण को नील गगन में दिया घुमाए। नेमिनाथ की शक्ति देखकर सारे राजा गए हर्षाए। श्री कृष्ण के मुखमंडल पर देखो दासी गई है छाए। मगर प्रेम से नेमिनाथ से श्री कृष्ण बोले हर्षाए। मगर प्रेम से नेमिनाथ से
आज बंधा है दिल में धीर, अपने अपने नगर गए सब। कृष्ण सोच में है गंभीर, आज हार से हुआ सामना। बिना तलवार चलाए तीर, इतनी शक्ति नेमिनाथ में। जिसका तोड़ कहाँ ना जाए, लगता है यह द्वारिका नगरी। कहीं हाथ से निकल न जाए, चैन पड़े ना श्री कृष्ण को। बात यहीं रह रह के खाए, ज्योतिष बुलवाने के वास्ते। पहरी को दिया हुक्म सुनाए, ज्योतिष बुलवाने के वास्ते। पहुंच गए महलों में, श्री कृष्ण ने कहा सुनाए, किस कारण प्रभु याद किए हो। सो सब बातें देव बताए, ज्योतिष की बातें सुन करके। श्री कृष्ण बोले हर्षाए, पहले देखिए राजकाज में। क्या कोई संकट रहा मंडराए, जो विच्छेद करवा दे राज से। शगुन समझ कर दो बतलाए, पत्रा देख करके ज्योतिष ने। और कृष्ण से कहा सुनाए, प्रबल शक्तिशाली शत्रु का। दीना सारा हाल बताए, प्रबल शक्तिशाली शत्रु का। सुनकर ज्योतिष की बातों को शंका गई, एक लो जान पंडित जी जरा ठीक से देखो। कहने लगे कृष्ण भगवान, कहीं पत्रिका की गणना में तुमसे भूल भई तो नाय, इस पर जवाब दिया ज्योतिष ने। हम कोई खड़िया पलटन नाय, पेट पालने करे खुशामद। झूठी प्रशंसा कहीं न जाए, सुनकर ज्योतिष की बातों को। कृष्ण रहे मन में मुस्काए, कहने लागे सुनो पंडित जी। शंखा एक जगी है जाज, नेमिनाथ क्या इस भूमि पर। करना चाह रहे हैं राज, नेमिनाथ क्या इस भूमि पर। महावीर का करके ध्यान, देख कुंडली नेमिनाथ की। ज्योतिष हंसे खूब दिल खोल, पत्रा की गणना से निकले। सुंदर मीठे शब्द अमोल, हंसी देख घबराए कन्हैया। और ज्योतिष से कहा सुनाए, जल्दी बतलाओ पंडित जी। अब दिल धीरज धरता नाए, हाथ जोड़ करके विप्रों ने। मनमोहन से करी पुकार, 3 लोक और 14 भुवन में। होने मी की जय जयकार, 3 लोक और 14 भवन में। नेमिनाथ की सुन के कुंडली, मोहन मन में भय अधीर। घायल हुआ हृदय शब्दों से, देखो बिना चलाए तीर। विप्रों से हरि कहने लागे, नेमिनाथ का करके ख्याल। वसुंधरा पे कब से
राज का होगा ध्यान, उनके कारण किसी प्राणी की वृथा चली जाए जो जान। नैमी उसी समय तज करके वन को कर देंगे प्रस्थान। सुन के कुंडली नैमिनाथ की कृष्ण गए मन में हर्षाए। धन्य धन्य है माता पिता को जो यदुकुल में जन्मे आए। नैमिनाथ की जो यश गाथा सुनता मन में चित्त लगाए। मोक्ष गति इति पावे परम पद, जीवन सार सफल हो जाए। मोक्ष गति इति पावे परम पद। एक समय होली का उत्सव सुनो मनाने नैमिनाथ द्वारिका नगरी में है आए। मनसा सबकी करे सनाथ श्री कृष्ण के रंग महल में उड़ रही देखो रंग गुलाल। पहुंच गए गिरिनारिस स्वामी समुद्र विजय शिव देवी लाल। सतभामा और रुक्मणी रानी रही कृष्ण को रंग लगाए। उसी समय श्री नैमिनाथ जी रंग महल में पहुंचे आए। मार दई भर के पिचकारी सारा अंग रंगा है जाए। सतभामा रुक्मणी ने मिलकर हंस हंस रंग लगाए आए। सतभामा रुक्मणी ने मिलकर उत्सव खूब मनाया सबने। चलो चले करने स्नान देवर और भाभी के बीच में चलने लगे व्यंग के बाण। रुक्मणी बोली सुनो कुंवर जी जल्दी देवरानी ले आओ। अब के बरस जो आए होली एक दूजे को रंग लगाओ। नैमी कहे सुनो भाभी जी अभी समय आया है नाए। इस जीवन में क्या बतलाऊं रंग किसी का चढ़ता नाए। नैमिनाथ ने काया धोकर सतभामा से कहा सुनाए। वस्त्र मेरे ये धोकर भाभी और अटा पर देव सुखाए। वस्त्र मेरे ये धोकर भाभी नैमिनाथ की सुनकर वाणी गुस्सा गया बदन में छाए। सतभामा ने बढ़े क्रोध में नैमिनाथ से कहा सुनाए। भाभी हूँ मैं सुनो आपकी नहीं मैं दासी कोई गुलाम। धोकर के कपड़े ना लाऊं मुझसे होता नहीं ये काम। मैं हूँ कृष्ण चंद्र की पत्नी सतभामा है मेरा नाम। मुझ पे हुक्म न कोई चलाता मैं ना सुनूं किसी का काम। रुक्मणी बोली सुन सतभामा क्यों तू करती ऐसी बात। देवर जी को व्यंग्य बाण के क्यों तू लगा रही आघात। देवर जी को व्यंग्य बाण के मैं तो हुक्म उसी का मानूं। चक्र सुदर्शन जिसके पास सारंग धनुष खींच दे डोरी। चढ़ा दे कर लूं विश्वास। पंचजन्य हो शंख हाथ में शैया शेष नाग की भाई। उनके चरणों में सतभामा शत शत अपना शीश झुकाए। सतभामा की सुनकर वाणी नैमिनाथ बोले भगवान। भाभी बनता पतन का कारण जो करता जग में अभिमान। जिस शक्ति पर गर्व है इतना उसकी अब तक करी न छान। आओ महाशक्ति से आपकी करवा देते हैं पहचान। आओ महाशक्ति से आपकी
पंचजन फूक रहे हैं। अपनी सुनो लगा कर नाक, देखत चकत भई सतभामा। झुका लई है अपनी आँख शेषनाग की ये शैया पर। अब तक लेटे रहे नारायण उसके ऊपर कूद रहे हैं। नैमिनाथ सुनिए भगवान, उसी समय पर कृष्णचंद्र जी पहुंच गए। सुनिए तत्काल नैमिनाथ का क्रोध देखकर। मुंह से कहा जाए ना हाल नैमिनाथ का क्रोध देखकर। दिल को रहे दुखाए नारी बालक और मूर्ख की। सभी बात कोई माने नाए सज्जन पुरुष को इन बातों की। करना ना चाहिए परवाए मना पथा कर नैमिनाथ को। श्री कृष्ण बोले हर्षाए रनिवासी से राजमहल में। ले गए अपने संग लेवाए, बलदाऊ जी कहे कृष्ण से। हमको चिंता रही सताए, ऐसा लगता कहीं हाथ से राजपाट ये निकल न जाए, ऐसा लगता कहीं हाथ से। युवा अवस्था नैमिनाथ की चंचल मंचित वंचित जोड़। सुघर कन्या देखे किसी की, बांध देओ जीवन की डोर। सुन के बातें बलदाऊ की, कहने लगे कृष्ण भगवान चाचा चाची ने बतलाया। सो बलदाऊ सुनिए बयान, जूनागढ़ के हैं महाराजा। जिनका उग्रसेन है नाम, राजमती है उनकी कन्या। धर्म कर्म के करती काम नैमिनाथ और राजमती का। काम सफल हो जाए, ऐसी युक्ति आज निकालो। आया सुंदर समय सुहाना, होने लगे धर्म के काज। नैमिनाथ को टीका चढ़ाने भेजे उग्रसेन महाराज। सज धज आए घोड़े हाथी, और आई है सकल समाज। नैमिनाथ को चढ़ा के टीका, बांध दिया है सर पे ताज। अब तैयारी हो विवाह की, सुनो निमंत्रण घर घर जाए। जूनागढ़ का हाल कहूँ अब, राजमती का हाल सुनाए। नैमिनाथ के नाम की मेहंदी, हाथन जिनने लई सजाए। सखियां व्यंग बाण कस कस कर, जिनके ऊपर रही चलाए। सखियां व्यंग बाण कस कस कर। यदुकुल भूषण नैमिनाथ सम हुआ न जग में कोई भी। बुद्धिमान त्रिलोक विजेता, जिनका सांवला रंग शरीर। राजमती हो किस्मत वाली, तुम्हें मिला जो उनका संग। बड़े प्रेम से सुनेगी दुनिया, राजुल नेमी प्रेम प्रसंग। उनके नाम की चढ़ रही हल्दी, राजमती अब तेरे अंग। राजमती के मन मस्तिष्क में प्रेम प्रीति की उठी उमंग। सपने सजा रही प्रीतम के, नैनन में निंदिया ना आए। सज धज दूल्हा बनकर नैमी, जल्दी मेरे द्वारे आए। सज धज दूल्हा बनकर नैमी।
होने वाला मेरे साथ, शर्म हया से राजमती ने मुख पर ढाक लिया है हाथ, जो सपने देखे थे अब तक होने वाले आज सनाथ। हाथ जोड़कर उग्रसेन जी सबका कर रहे हैं सम्मान, जूनागढ़ के राजमहल में छाए हैं आनंद महान, जूनागढ़ के राजमहल में। सारथी से रुक जाओ, इतने पशु क्यों यहाँ इकट्ठा, सुनो सारथी पता लगाओ, सुनकर बाड़ी नैमिनाथ की। कहे सारथी धर के ध्यान, यहाँ सभी के भोजन हेतु इनकी आज जाएगी जान, इनके मांस का भोग लगाकर खाएंगे सब आनंद मान। एक विवाह में इतने पशु का पशु का। इतनी सुनकर नैमिनाथ के देखो खड़े हो गए कान, उतर गई चेहरे की लाली, मुख से छूट गई मुस्कान, उतर गए हैं रथ से नीचे मोर मुकुट सब तजी तमाम, निरीह पशुओं की हत्या का दोष लगेगा मेरे नाम, मेरे एक विवाह की खातिर पशुओं का होगा संहार, उनके मांस को मेरे बराती खाएंगे सब पंगत डार। यह विवाह मुझको नहीं करना, सह न सकूं मैं पाप का भार, हत्यारा बनकर जीवन में कैसे सुखी रहे परिवार, हत्यारा बनकर जीवन में। नैमिनाथ की जैसी कुंडली गढ़ना लिखी भैया घात, बिन फेरे और बिन दुल्हन के लौटन लागी सुनो बारात, मूक पशुओं की सुन के प्रार्थना, मुझ पर लगने वाला था जो दाग, जब यह खबर लगी महलों में खूब मचा है हाहाकार, दूल्हा लौट गया देवड़ी से, माता रोए रही किलकार, है जिनवर मेरी बिटिया पर कैसा गिरा है वज्र पहाड़, द्वार चार तक कर ना पाई, हाथन रह गए फूलन हार, द्वार चार तक कर ना पाई। दुल्हन बनी से सकती रोती, देखत रह गई नैन निहार, लौट गए हैं प्रीतम प्यारे, इस जीवन के प्राण आधार, सपनों की दुनिया बसने से पहले मेरी गई उजाड़, राजुल रोवे सिसक सिसक के, सुन लो नेमी करुण पुकार, रुक जाओ ना जाओ स्वामी, तुम बिन जीवन है बेकार, जाओ सखी ले जाओ संदेशा, और नैमी से करो पुकार, कहना राजुल राजकुमारी मिलना चाह रही एक बार, सखियां लेकर गई
उनसे। दिल में सही गई ना पीर, मेरी पीर क्यों लगी पराई। घायल हुई लगे बिन तीर, हाथ पकड़ने से ही पहले। छुड़ा लिया क्यों अपना हाथ, विरह वेदना मेरी न जानी। सुनो आपने नेमिनाथ, आप भले तो छोड़े प्रियवर, पर ना छोड़ूंगी मैं साथ सारा जीवन नाम तुम्हारे। लिख दिया मैंने नेमिनाथ, सारा जीवन नाम तुम्हारे। जिसका मिला आज उपहार, मेरी लाडली बिटिया रानी। उतर गई 16 सिंगार, कंकन हाथ बंधा ही रह गया। दूल्हा महल से लौटा द्वार पर, चिंता ना करना बेटी। रहूं मैं तेरी भावर पार, इस पर जवाब दिया राजुल ने। मेरे जीवन को धिक्कार, इस पर जवाब दिया राजुल ने। जन्म जन्म का साथ भारत की नारी के मन में। एक पति की होती आस, नेमिनाथ को पति रूप में। मान लिया करके विश्वास, बनकर दासी नेमि पिया की। जीवन सारा दूंगी बिताए, बाहर निकल गई महलों से। और माता से कही सुनाए, करूं तपस्या उनके नाम की। जिनवर काले के नाम, महल अटारी सब सुख सुविधा। सब राजुल ने तजी तमाम, महल अटारी सब सुख सुविधा। सुख में जैसे जीवन बीता, वैसे दुख में भी कट जाए। जैसे होती जिसकी कामना, फल उसको मिल जाए। अरिहंतों का नाम सुमर के, तन और मन में लिया बैराग। सुख वैभव संसारी माया, राजुल छोड़ चली सब त्याग। जौन तरफ को गए थे नेमि, राजुल चलती करत पुकार। नेमिनाथ को रोक लिया है, पहुंच न पाए थे गिरिनाथ। ठहरो ठहरो नाथ पुकारी, कहाँ जा रहे हो भरतार। इस दासी से बदल के रास्ता, आप जा रहे किसके द्वार। इस दासी से बदल के रास्ता। नेमिनाथ राजुल से बोले, जग में हुआ बड़ा परिहास। मैं तो जा रहा अपने रास्ते, बन करके जिनवर का दास। सुनकर जवाब दिया राजुल ने, सुनिए प्रीतम प्राण आधार। ना ब्याही ना बची कुंवारी, नैया डोल रही मझधार। द्वार खड़ी बारात छोड़कर, बन को आप किए प्रस्थान। पर मेरा क्या होगा स्वामी, बतला दीजिए कृपा निधान। राजुल की सुन करके बातें, नेमिनाथ बोले धर ध्यान। कोई किसी का नहीं जगत में, राजुल सुनो लगा कर कान। कोई किसी का नहीं जगत में। ये संसार लिप्त माया से, मैंने
ईश्वर की आस लगाए, तप जप करके करके साधना, सारा जीवन देहु बिताए, सर के केश उखाड़े सारे, ऐसे दिगंबर